रोहित बाबा जी। पानी की बोतल कहाँ है? पानी की बोतल कहाँ है? पानी की बोतल कहाँ है? रोहित पानी की बोतल कहाँ है? पानी की बोतल कहाँ है? ए माइकी। अबे यार क्या हुआ? गिरा दी तूने? हैं? शरद बाबा द बिगेस्ट मालची एवर, पानी पिलाया जिन्होंने हर किसी को बिगाड़ा है। पानी तो पिला दे भाई मेरे पास नहीं है। अबे यार तुझे ही तो दी थी यार बोतल भर के, तुझे नहीं पकड़ाई थी क्या?